श्री सीताराम चरण कमलेभ्यो नमः। श्री सीताराम स्वयंवर लक्ष्मण परशुराम संवाद। दृश्य मंदराचल पर्वत। भगवान परशुराम समाधिस्थ थे। अचानक धनुष भंग की आवाज़ सुनकर समाधि भंग हुई। मनोवत कहते हैं गंभीर योग निद्रा थी। जीवात्मा की स्थिति शून्य चक्र के अंतिम परिधि तक पहुंच चुकी थी। ब्रह्मरंध्र में पहुंचकर कुंडलिनी का प्रवाह ईड़ा और पिंगला के संगम तक पहुंच चुका था। सुरथि चक्र में पहुंचने की अभिलाषा शेष थी कि साधना भंग हो गई। किसी घोर घनघोर शब्द ने मुझे ब्रह्मानंद से विचलित कर दिया। गगन मंडल में गड़गड़ाहट कैसी, मेरे शांत तपोवन में अशांति की भ्रांति कैसी। जो हिरण स्वच्छंद विचरण करते थे आज तृण कमल मुख में दबाए हुए इधर सतह क्यों दृष्टिगोचर होते हैं। मेरी समाधि तंत्रिका अपने अनहद नाद की मंजू झनकार झंझा झकोर से तीव्र आभ्रमंडल को भगाया करती थी। उसमें आज तारों के तड़कने का क्या कारण है। क्यों मेरी भंग समाधि हुई, क्यों फड़क उठे भुजदंड प्रबल। आँखों में आज प्रज्वलित हो धू धू करती क्यों बड़वा नल। उर्वीणा के अनहद सुनाद क्यों मुझे श्रवण में आन रहा। आँखों में लवड़ा मिश्रित जल बहकर शोकाकुल बना रहा। किस कारण धरती कंपती है, भूतल में क्यों उत्पात हुआ। अहो उमेश शिव त्राहिमाम, क्यों मन समाधि से विचल हुआ। क्यों शांत हो गई सुर सरिता, विमल जलधारा बंद हुई। क्यों मानस मान सरोवर में के मंदाकिन की गति मंद हुई। क्यों विकसित आशा कुंजों पर पड़ रहा निराशा का ताला। दूर निशा के दिशा तिमिर में आकर क्यों डेरा डाला। यह कैसा भीषण वज्रपात, मेरा मन आज अधीर हुआ। वर्षों का शांत परशु मेरा क्यों आज पुनः बेपीर हुआ। कौन घोर कठोर यह कीन्हो शब्द प्रकाश, छेद गयो आकाश को बेध गयो पाताल। या समाधि शिव की जगी, या उपजेऊ कोई वीर, या को खंडेउ शिव धनुष, या भूकंप अधीर। रविवाहन रविबाज तज भाज चले तज गैल, हिलत सिंधु खलबल धरा कांप उठे अतिशैल। डरत मृगेंद्र शावक हूँ भागत ही अकुलात, व्याघ्र आदि हिंसक पशु ही अमह अति बल खात। उल्का पात भयोवती ही अचला सचल दिखात, शून्य मार्ग घहरात है क्यों कंपत है गात। किधो दैत्य दानव आज क्षत्रि को वीर भयो, किधो जगदीश भूमि लीन अवतार हैं। किधो चंद्रेश के प्रचंड दंड खंडेव को, किधो हिमालय में तड़क्यो पहाड़ है। किधो 49 पौन करके एक बार गमन, थोर दिनों मंदर एक बार ही ढहाय है। किधो रसातल में उल्का यह पात भयो, किधो यह केसरी किशोर की आवाज है। वज्रपात नभ गर्ज सो, या कीन्हो उल्का पात, या समाधि शिव की छुटी ना है मर्म लखात। यह हरा भरा कैलाश आज किस कारण से मुरझाया है। यह गति विलक्षण पलट गई, या प्रभु तुम्हारी माया है। शिव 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 यह क्यों भयो अति प्रचंड आवाज, ध्यानावस्थित हो लखूं भयो है कैसो आज। रवि गूंज उठे महिमंडल में, जगती तल का सुख लूट गयो। वन में मृग सिंह दहाड़ उठे, पृथ्वी तल का सुख भूल गयो। कहूँ धर्म छुटा भृगुनंदन का, जो ध्यान समाधि से छूट गयो। मैं जान गयो मिथिलापुर में, शिव चाप तड़ातड़ टूट गयो। मारी कुठार के धार सबे, अभिमानिन के अभिमान मिटई हों। कौन
बलि जग में बची हैं, जब आज मैं कोप के चाप चढ़ई हूँ। कौन बचे गुरुद्रोह किए, कहूँ नेक सुरेश को न बचई हूँ। धाई हूँ क्रोध भरे जबहि, महिमे मैं खून की कीच मचई हूँ। प्रबल प्रवाह बेग मारुति हिलाए कर, अंबर उतार मारतंड मही डारी हूँ। मर्दी मर्दी मेदनी को रौंदी रौंदी लातन सो, दिग्गज दबाए धराशायी शेष करी हूँ। काटी डारों अति ही कराल पीठ कच्छप की, मारी मारी बाणन पाताल ताल भरी हूँ। गहन दराज सो दराज करी अंबर में, आयुध उठाए शत्रु सेन ही संघरी हूँ। तेहि अवसर सुनि शिव धनुभंगा, आयो भयकुल कमल पतंगा। देखि महीप सकल सकुचाने, बाज झपट जन लवा लुकाने। गौर शरीर भूति भल भराजा, भाल विशाल त्रिपुंड विराजा। शीस जटा शशि बदन सुहावा, रिस बस कछुक अरुण हुई आवा। भृगुटी कुटिल नयन रिस राते, सहजहु चितवत मनहु रिसाते। वृषभ कंध पुर बाहु विशाला, चारु जनेऊ माल मृग छाला। कटि मुनि बसन तून दुई बांधे, धन सर कर कुठार कल कांधे। शांत वेश करनी कठिन, बरन न जाय स्वरूप। धरि मुनि तनु जनु वीर रसु, आयो जह सब भूप। देखत भृगुपति बेश कराला, उठे सकल भय बिकल भुआला। पितु समेत कहि कहि निज नामा, लगे करन सब दंड प्रणामा। जेहि सुभाय चितवहि हितु जानी, सो जानै जनु आय खुटानी। जनक बहुरी आय सिरुनावा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वर, गुरुर साक्षात परम ब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। भृगुनंदन के चरणारविंद में मिथिलापति का चरण बंदन। आनंद काले बहुराज लक्ष्मी, शिवः प्रसादे नवरिद्धि सिद्धि। दाता हताश्च शत्रु विनाशश्च, दकार शब्दे दरिद्र नास्ति। मिथिलापद कल्याणमस्तु। सीय बुलाए प्रणाम करावा। पुत्री सीते महाराज भृगुनंदन को प्रणाम करो। परशुराम। किधौ मम स्वामिनी बिहाय शिव शंकर को, किधौ रमा संग छाणी विष्णु सो आई है। किधौ इंद्राणी ब्रह्माणी या स्वरूप धरी, देखत विचित्र चारु रूपक लजाई है। किधौ वीणा वादिनी पुण्य देख मिथिलेश्वर की, लखन दुति शोभा आज मिथिला को आई है। पायो दरस आज तप पूरा भयो बद्रिकाश्रम का, जय जय प्रभु गंगाधर ये दर्श जो दिखाई है। मिथिलाधिराज से कहते हैं, अरुंधति व्रत आराध्यासी, अनुसुईयासी सम संध्या। उमा रमासी झिलमिल झांकी, झलकाती यह कौन। किसने इसके भाल बिंदु पर कांति सूत्र का भास लिखा। किसने इसके बंक भ्रिकुटी पर लंका पति का नाश लिखा। मेरे इष्ट देव की प्रियासी, सात्विकी अलौकिक कौन। यह मेरी सुता जानकी सीता है, श्री चरणों में प्रणाम कर रही है। मिथिले सुता यह तेरी नहीं, यह सुता कहाँ से आनी है। अति सुंदर रूप है तन कोमल, छवि जाति नहीं बखानी है। नहीं देखी सुनी कबहूँ ऐसी, छवि जैसी यह दिखलानी है। कहते हैं भृगुपति दास कहो, प्रगटी क्या आज भवानी है। एक समय की बात प्रभो, दारुण अकाल का क्रोप हुआ। मैंने सोचा सचमुच भगवान पुण्यों का मेरे लोप हुआ। दारुण अकाल से मिथिलापुर जिस समय प्रपीड़ित होता था, उस समय है स्वामी जी मैंने खुद स्वयं खेत को जोता था। हल्का फलघट में जाट का रचना का दृश्य अपार हुआ। उस घट में से है स्वामी जी जगदम्बा का अवतार हुआ।
मैं नाम जानकी दे रखा, पुत्रीवत उसको प्यार किया। फिर नारद जी ने आकर के सीता का नाम प्रदान किया। परशुराम बेनी देख होत है त्रिवेणी को प्रवाह मंद, भाल देख बलि द्विजराज हूँ लजाते हैं। नासिका निकट हेज होत ही कर पीर, बिलोक सिय बिंदु सिंधु में समाते हैं। दंत देख दाड़िम कलेजे भय टूक टूक, देख चंद्र आनंद सरोज सकुचाते हैं। विदेह तेरी सुता को देख दुति शोभा आज, कोटि कोटि शरद मयंक शर्माते हैं। जियहु सुयस जग छाय के अति सुषमा सरसाथ, पतिव्रत माहि प्रवीण हो अचल रहे अहिबात। गंग जमुन धार जौलों पन्नग पताल जौलों, सृष्टि विस्तार जौलों आनंद बनो रहे। तुलसी का पेड़ जौलों शालिग्राम मूर्ति जौलों, वेद प्रण धाम जौलों उदधि खनो रहे। शेष सिर भार जौलों जगत प्रसार जौलों, नीर निर्धार जौलों तेरो पुण्य सुयस बनो रहे। तौलों श्री जनक की दुलारी जगत की पियारी, तेरो सिर सुहाग सिंदूर बनो रहे। आशीष दीन सखी हरसानी, निज समाज लय गई सयानी। विश्वामित्र मिले पुनियाई, पद सरोज मेले दो भाई। विश्वामित्र का परशुराम को प्रणाम करना एवं राम लक्ष्मण को परशुराम को प्रणाम कराना। परशुराम का परिचय पूछना। मार को कौन सुमार करे, ये भरे सुख भान के भौन हैं। जान परे बलवान दो, धनुबान लिए इतको किए गौन हैं। मोहू को मोहत ललित ललाम, दुतिसो सांवरे गौर ये कौन हैं। और न ऐसो लखे नेक ही, गांधी नंदन ये बालक कौन हैं। राम लखन दशरथ के डोटा। मखु राखिबे को काज राजा मेरे संग दिए, दले जातु धान जे जितैया विदुर्धेश के। गौतम की तीय तारी मेटे अग भूरि भार, लोचन अतिथि भय जनक जनेश के। चंडबाहु दंडबल चंदीस को दंड खंड्यो, ब्याही जानकी जीते नरेश देश देश के। सांवरे गोरे शरीर धीर महावीर, दोऊ राम नाम राम लखन कुमार कौशलेश के। भृगुनाथ अयोध्या नरेश दशरथ नंदन, सांवरो राम गोरे लखन है। दीन आशीष देख भल जोटा, कोल पे शेष जौलों शेष पे भूमि जौलों, भूमि पे पयोधि जौलों बारिश से भरो रहे। सागर पर अग्नि जौलों अग्नि पे वायु जौलों, वायु पर व्यम जौलों नभसो तनो रहे। नभ पर चंद्र जौलों चंद्र पे सूर्य जौलों, सूर्य पर इंद्र जौलों देवता बनो रहे। बंधु के समेत तौलों प्राण के प्यारे राम, शीश पर तुम्हारे राज छत्र यों तनो रहे। जौलों चंद्र सूरज अखंड नभ मंडल में, धारे धरती को जौलों सहस फनी रहे। पावन अनंत काल कीरति सनकादि मुनि, नारद मुनीस जौलों इंद्र की बनी रहे। जौलों विष्णु करत हैं विलास श्री रमा के संग, शिव और सती में प्रीतिपूर्ण सनी रहे। ध्रुव तारा अटल जौलों पंच तत्व सत्य जौलों, भूपालों में यह जोड़ी बनी रहे। निडर रहो अरिते सदा समर न जीते कोय, चिरंजीव जुग जुग जियहु कीर्ति लतांबर होय। राम ही चितय रहे थकी लोचन, रूप अपार मार मद मोचन। बहुरी बिलोक विदेह सन, कहु काह अति भीर। पूछत जानि अजान जिमि, व्याप्यो कोप शरीर। कवन यज्ञ कीन्हो अरे के कारण अति भीर, आय परे यही ठौर पर देश देश के वीर।
एरे मिथिलेश देश देश के महीपन को आज दीप दीपन के भूप क्यों बटोरा है। सांच ही बताओ न छिपाओ को बातन को नृप कुल घालन को परस देख मोरा है। इत को आवाज सुनी प्रबल के मघ धुनि भयो है कठोर शोर चहुओरा है। बाको बसुनायक तय कारण बताओ जौन करी है उछाह कौन ऐसी भरी जोरा है। हे जनक कहो क्या कारण है, यह भारी भीड़ भाड़ क्यों है। यह अभी शोर सा कैसा था, वीरों में छेड़छाड़ क्यों है। मिथिलेश आज मिथिलापुर में क्यों रंग भूमि सजाई है। मणिमुक्ता हीरा मोती की झालर 34 लगवाई है। समाचार कई जनक सुनाए जेहि कारण महीप सब आए। एक समय की बात है, सीता सहज सुभाए खेल खेल में एक दिन शिवधन लिया उठाए। शिव चाप दियो मम पूजन को सिय बाम भुजा से उठाते ही लीन हो। लखी के प्रभुता सिय के भुज की हम जानकी को जगदम्ब ही चीन्हो। तेहि के समतावर हेतु पिनाक चढ़ावन को प्रण स्थान सो दीन हो। वसुनायक हो सब भूपन को एहि हेतु बुलाए स्वयंवर कीन हो। कहो विदय तुम्हारा प्रण पूर्ण हुआ। महाराज जिस जन पर ब्राह्मणों की कृपा हो उसकी सभी कामनाएं अवश्य पूर्ण होती हैं। महाराज आपके चरणों की कृपा से धनुष महोत्सव पूर्ण हुआ। सुनत बचन फिर अनत निहारे देखे चाप खंड महिडारे। खंड्यो है पिनाक पर चंड्यो मंडल में कौन सो महीप कहो ऐसो बरजोरा है। केधो मेरे परस को घोर कर्म जाने नहीं केधो नहीं जाने रुद्र कोप हूँ कठोरा है। अति ही निशंक शिव धन कीने भंग कौन कहो बरबंड प्रगटाने रण रोरा है। गुरु के पिनाक वसुनायक लखात भंग कहो यह जड़ जनक धनुष कौन तोरा है। अति ऋषि बोले बचन कठोरा और कहु जड़ जनक धनुष कै तोरा। बेगी दिखाऊ मूढ़ नत आजू उलटों मही जहाँ लगी सब राजू। सप्तदीप नवखंड में कोस है बरिबंड मेरे गुरु के धनुष को कौन कीन दो खंड। राजमंद अंध भयो जनक न सूझे तोय मोते बिन बूझे यज्ञ कीन हो के घमंड में। शंकर पिनाक सरस कठोर वज्र के समान ताको तुड़वाए मौन धारत पाखंड में। कौन की माई जौन सिंघनी बियानी सिंह प्रगटे बरिबंड ऐसे कौन ब्रह्मांड में। चाहो निज कुशल बताओ बेगिवा को तुम कीन हो धन खंड को जो ताको करो सतखंड है। खंड खंड कीरति अखंड चाप चंडीपति खंड करिता को कौन कीरति लहत है। कहे रघुराज छल भाव को बिहाय लाओ पाव करनी को फल कौन मौन क्यों महत है। सहस भुजा जो सो अरि मेरो सो महान जान आन कर क्यों न वह संसार गहत है। परसु कराल काल गाल ते कराल मध्य नातो या समाज जाई तो चाहत है। बोलत न काहे बहन जनक नरेश मूढ़ कौन अवनी पे अवनीश जन्मे निज मैया को। ललित मोहू तो निज उर विचारी देखें भयो मेरो कौन ढों बराबरी करैया को। बेग ही बताओ न तु जानू नहीं कुशल आजू मेरे रोष होत जग धीरज धरैया को। कटिहों कठोर या ही कठिन कुठार ही सो देख लइहों आज बल धनुष तोरैया को। ओ मिथिलापति यह बतला धनुआ को किसने तोड़ा है।
किसने इस भरे स्वयंवर में सीता से नाता जोड़ा है। जल्दी उसकी सूरत दिखला, वरना चौपट कर डालूंगा। है जहां तलक भी पृथ्वी तेरी, सब उलट पलट कर डालूंगा। अति डर उतर देत नृप नाही, कुटिल भूप हर से मन माही। सुर मुनि नाग असुर नर नारी, सोचहि सकल त्रास उर माही। मन पछितात सिय महतारी, विधि अब संवरी बात बिगारी। भृगुपति कर सुभाव सुन सीता, अरध समेश निमेष कलप संबीता। सभय बिलो के लोग सब, जान जान की भीर। हरस न हृदय न हरस विषाद कछु, बोले श्री रघुवीर। नाथ शंभु धनु भंजन हारा, होई हैं को एक दास तुम्हारा। आय सुकाह कहिए किन मोहि, शील गुण आगन प्रसिद्ध सिद्ध नागर। सुनीजे ज्ञान सागर, सुधीरता धिये के वास। भासत अनंत संत वेद भगवंत संत, जाहि उपजावे पुण्य करत तेई को नाश। किंकर बदत दिव्य शंकर कमान यश, कान कान फैलो सोई पर्यो है तिहारे आपास। वह धन तोरैया को खास दास नाथ, आयस प्रकाश शीघ्र कीजिए कृपा के रास। शिव धनुष तोड़ने वाला भी कोई शिव प्यारा ही होगा। जिसने ऐसा अपराध किया वह दास आपका ही होगा। जो कृपा पात्र है गुरुओं का, वह कब किसको डर सकता है। जिस पर है कृपा ब्राह्मणों की, वह कार्य वही कर सकता है। सुनि रिसाए बोले मुनि कोही, सेवक सो जो करे सेवकाई। अरि करनी कर करे लड़ाई। सुनहु राम जो शिव धन तोरा, सहस बाहु समसोरी कुमोरा। सो बिलगाय बिहाय समाजा, नत मारे जय हैं सब राजा। ऐ राम सुनो, जो शत्रु का कार्य करे, वह युद्ध के लिए तत्पर हो, उसे सेवक नहीं कहते। सेवक तो वह है जो सेवकाई करे। ऐ राम सुनो, जिसने शंकर के धनुष का खंडन किया है, वह सहस्त्रा बाहु के समान मेरा शत्रु है। उसे इस समाज से बाहर सामने लाओ, अन्यथा उसके साथ सारे राजा मारे जाएंगे। हे राम सुनो, सेवक वह है जिसका सेवा ही जीवन है। जो बैरी का सा काम करे, वह काट डालने काबिल है। हे राम बना है अगुआ तुम इस क्षत्रिय कुल की गाढ़ी में, इसलिए मसल ये याद आई, तिनका है चोर की दाढ़ी में। सेवक वही है जौन आज सेवकाई करे, करे अरि करनी ताहि काल गाल डारू मैं। जौन शिव शंकर का तोरा धनुष राम सुन, सहस्त्र बाहु सम याही परसु ते संहारू मैं। बेग बिलगाय वह समाज से बिहाय सरस, रिपु वह हमरो ताहि नाश कर डारू मैं। मरेंगे नहीं तो सब राजे महाराजे अब, याही ते बार बार आप ही प्रचारू मैं। हे राम सुनो सुट सेवक सो, जो छल बिहाय करे सेवकाई। द्वेष करे बिनु द्वेषन जो, कही करिए तेहि संग अभंग लड़ाई। सहस सुनो सहस्त्र भुजान सो, है रिपु जौन दल्यो धनु आई। सो बिलगाय बिहाय अब, सभा न तु देत सबय बिनसाई। भूप मंडली प्रचंड चंडीस को दंड खंड्यो, चंड बाहु दंड जाको ताहि सो कहतु हूँ। कठिन कुठार धार धारिवे को धीर ताहि, वीरता विदितता को देखिए चाहतु हूँ। तुलसी समाज राज तज सो विराज आज, गाजो मृगराज गजराज त्यों गहतु हूँ। छोनी में न छाण्यो, छोनिप को छोना छोटो। छोनिप छपत बाको, बिरुदन बदतु हूँ। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, बोले परसु धरहि अपमाने। बहु धनु ही तोरऊं लइकाई,
कबहु न असरिस कीन गोसाई, एहि धन पर ममता के हेतु। हे गोसाई, मैंने बचपन में बहुत सी धनुहियाँ तोड़ी, परंतु आपने ऐसा गुस्सा कभी नहीं किया। इस धनुष से आपको इतनी ममता क्यों है? कौन बात जाते अति क्रोध अधिकाय तात, कारण न जाने जात काह मन ठानी है। ऐसे ही कमान बालापन में बहु आन आन, तान तान तोरी तब क्रोध नहीं मानी है। सरस बताओ है मुनीस यहीं पर ऐसी दिसी, देखी नहीं जैसी लाल लोचन लखानी है। कीजिए प्रकाश कृपा रास खास दास जान, यापे के हेतु आज ममता महानी है। खंडी धनुहिया लड़कैया में अनेकन ऐसी, अब की क्यों क्रोध बस आंखें निकारिए। कब को पुरानो धरो चाप सो सड़ो हतो, तापै सुकौन ऐसी समता विचारिए। छोटे छोटे छोहरे रघुवंशी के तिहारो ऐसे, बीरन पछाड़त व्यर्थ फरसा सुधारिए। विप्र ही विचार सरस सहत कटुबानी नेक, याते प्रणव मुनिवर दया उर्धारिए। स्वामी सुख का संवाद कभी दुख का कारण बन जाता है। मीठी बोली के कारण ही तोता पिंजड़े में आता है। जो ज़्यादा मीठा होता है वह अपनी नाश कराता है। मीठे गन्ने को तो देखो कोल्हू में पेरा जाता है। भाई ने मीठे वचन कहे इसलिए क्रोध बढ़ाया है, सबसे पहले ही बोल उठे इसलिए चोर ठहराया है। अच्छा अपराधी हम ही सही, हमने ही जहर निचोड़ा है। जो करना हो सो करें आप, शिव धनुष हमी ने तोड़ा है। सुनिरिसाई कह भृगुकुल केतु, रे नृप बालक कालवश बोलत तोहि न संभारी। धनुहि सम त्रिपुरारी धनु, विदित सकल संसार। ओ राजा के लड़के, मुँह नहीं संभाल रहा है तू, मुझ जैसे क्रोधी के आगे क्यों आंखें लाल निकाल रहा है तू। श्री महादेव का महाधनुष अत्यंत विदित है, अनुपम है। ऐसा प्रचंड को दंड भला छोटी छोटी धनुहि सम है। लखन कहा हंसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। का क्षति लाभ जून धन तोरे, देखा राम नयन के भोरे। छुअत टूट रघुपति न दोसु, अब मुनि बिन काज करिय कत रोसु। हे मुनि जी सुनिए, हमारे समझ में तो सब धनुष एक समान है। पुराना धनुष टूटने से क्या लाभ या हानि। श्री रामचंद्र जी ने तो इसे नया समझकर छुआ, लेकिन यह तो पुराना धनुष छूते ही टूट गया। इसमें रघुपति का क्या दोष है? आप व्यर्थ गुस्सा हो रहे हैं। जैसो कोप कीजो तो ऐसो दोष नहीं मेरो जान। हानि लाभ का भयो पुराने धन तोरे ते, छुअत ही टूट्यो नई जान हेरो राम नेक। अवै न साथ कछु जुरी जई जोरे ते, केते टोरी डारे धनुष खेलत शिकारन में। कबहू न कीन ऐसो कोप और छोरे ते, सरस रघुराजन की रीति नहीं जानो विप्र। करो कहू जाय तप जानो कहे थोरे ते। छोटे छोटे छोकरा छबीले रघुवंशिन के, करत कबीले जूथ निज निज जोरी जोरी। एहो भृगुनाथ चलो अवध हमारे साथ, देखो तह कैसे चहु खेलत हैं कोई कोई। रसिक बिहारी ऐसी अमित कमान सदा, आने गहिताने एक एकन ते छोरी छोरी। कोऊ झक झोरे कोऊ पकड़ मरोरे, याही खोरी खोरी निज ही बहावे बाल तोरी तोरी। श्रीमान तपस्वी ब्राह्मण हैं, इसलिए मुझे यह कहना है। ब्राह्मण का भूषण क्रोध नहीं, जो महाराज ने पहना है। यह गहना है रजपूतों का, जो पहना जाता है रण में। अपराध क्षमा हो महामुने, चाहिए शांति ही ब्राह्मण में।
बोले चितई परस की ओरा, रेसठ सुन सुभाव न मोरा। बालक बोली बचऊ नहीं तोहि, केवल मुनि जड़ जानस मोहि। ऐसठ, तू मेरे स्वभाव को नहीं जानता, केवल जड़ मुनि ही समझ रहा है। मैं बालक समझकर तेरा वध नहीं कर रहा हूँ। बाल ब्रह्मचारी यति को ही विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। भुजबल भूमि भूप बिन कीन्ही, विपुल बार महि देवन दीनी। मैं बाल ब्रह्मचारी अत्यंत क्रोधी एवं निर्मोही हूँ, विश्व विख्यात क्षत्रिय कुल द्रोही हूँ। अनेकों बार इस पृथ्वी को क्षत्रिय राजाओं से विहीन करके ब्राह्मणों को दान कर दिया है। सहस बाहुभुज छेदनहारा, परस बिलोक महीप कुमारा। मातु पितहि जन सोच बस, करसि महीप किशोर। गर्भन के अर्भक दलन, परसु मोर अति घोर। अय राजा के लड़के, मेरे इस परस को देख, यह सहस्त्रा बाहु के भुजाओं को काटने वाला है। अय राजा के लड़के, मेरा यह परसा अत्यंत कठोर है, यह गर्भिणी बालाओं के गर्भ को नष्ट करने वाला है। तुम अपने माता पिता को सोच में क्यों डालता है। बालक विचार तेरे बध को बचाए देहूँ, ऐसो विप्र हूँ न जस जाने जड़ मोहि रे। भने रघुराज सुत क्षत्रिय निछत्र करी, परम कठोर मोर परसु लेब जो रे। सोच बस करे काहे, मातु पितु हूँ को आज, जाई यमपुर में बसेरो करो मोहि रे। ना तो कहे देत हों कुठार कंठ देत, बिना हेत सेत मेत काहे काल करे होत रे। गर्भक के अर्भक काटन को, परसुधार कुठार कराल है जाको। सोई हाँ बूझत राजसभा, धनु के दली हैं बलता को। लघुआनन उत्तर देत बड़ो, लरी हैं मरी हैं करी हैं कछु साको। और गोरो गरूर गुमान भर्यो, कहो कौशिक छोटो ढोटो है काको। अय बालक क्या हुआ तुझे, क्यों बात काटता जाता है। क्यों न्योतारी ब्राह्मण समझा जो मुझे डांटता जाता है। मुझको सीधा ब्राह्मण न जान, मैं क्षत्रिय कुल का द्रोही हूँ। भृगुवंशी बाल ब्रह्मचारी, अति क्रोधी हूँ निर्मोही हूँ। मेरी सोनित फरसे ने लोहू की नदी बहा दी है। इस आर्य भूमि में कई बार छत्राणी राण बना दी है। भृगुसुत समझ परम नायक, सहों सवै ऋषि रोकी। और जो कछु कहु नाथ सब, सहूँ विप्र जनेऊ बिलोकी। अपने कुल की रीति बताऊं, सुनहु महामुनि राई। सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल न सुराई। इन्हीं बधे बड़ पाप महामुनि, अरुअप कीरति हारे। जो तुम मारहु शीस लात तो, परिहों पाय तुम्हारे। कोटियों कुलिसों तेई कठिन मुनि, बचन प्रहार तुम्हारा। और व्यर्थ ढोवत भार महामुनि, धनुवर बाण कुठारा। जिन्हें बिलो की भूल भय मोसों, बोले बचन कठोरा। क्षमहु क्षमा मंदिर भृगुनायक, दोष सरस सब मोरा। बस इसी एक ही परसे से, सूरों का मुक्ति द्वार खुला। हल्दी की एक गांठ पर ही परसत्ते का बाजार खुला। अब बीत चुकी इसकी बहार, यह शस्त्र आपका गुट्ठल है। परसे में नहीं प्रबलता वह, जो बूढ़ी बाणी में बल है। क्यों बूढ़ा परसा दिखलाकर, क्षत्रिय कुमार को डरा रहे। बलिहार आप तो फूंकों से, उदयाचल पर्वत उड़ा रहे। हम उस माई के लाल नहीं, जो हव्य से डर पा जाएं। वह छुई मुई के फूल नहीं, जो उंगली से मुरझा जाएं। सुनि सरोष भृगुवंश मणि, बोले गिरा गंभीर। कौशिक सुनहु मंद यह बालक, कुटिल कालबस निज कुल घालक। भानुवंश राकेश कलंकु, निपट निरंकुश अबुध असंकु। अय कौशिक सुनिए,
यह बालक मंद बुद्धि वाला है, कुटिल काल का वशीभूत, अपने कुल का नाश करने वाला है, अत्यंत निर्भीक, निरंकुश, बुद्धिहीन, जो सूर्य वंश में कलंकित राहु की भांति है। काल कवल हुई क्षण माही, कहूँ पुकार खोर नहीं मोहिनाही। तुम हटकहु जो चहु उबारा, कहि प्रताप बल रोष हमारा। मैं पुकार कर कह रहा हूँ कि यह क्षण मात्र में ही काल का कवलित हो जाएगा, अन्यथा मेरे बल, प्रताप और क्रोध को बताकर इसे शांत कर दीजिए। दूध महे बड़ों की हंसी छोड़, अन्यथा रुलाएगा परसा, कर देगा खट्टे दांत भी, यह स्वाद चखाएगा परसा। तू बच्चा है बच्चा ही रह, क्यों मेरे कर से मरता है, मुझ जैसे क्रोधी के आगे किस कारण बचपन करता है। कौशिक यह बालक कुटिल निपघालक है, नीच बस शीस भानु वंश में कलंक सो। काल मुख माही सठ जैसे छन माही कछु, खोर मोर नाही यह निपट निशंक सो। बाल विचार जो तुम चाहत उबारे, रोष बरनो हमारे यह दुष्ट मति रंक सो। सोई हो प्रतापी बस नायक भय कापी, क्षिति पतित गर्भिणी के गर्भन के हंक को सो। कौशिक सुनहु मंद यह बालक कुटिल निज कुल द्रोही, भानु वंश राकेश कलंकु दिखे निरंकुश मोही। तुम हटकहु जो चह उबारा, कहि बल रोष हमारा। अब काल कवल होई क्षण माही, कटिहौं सरस कुठारा। लखन कहा मुन श्रेयस तुम्हारा, तुम ही अछत को बरनै पारा। अपने मुँह तुम आपन करनी, बार अनेक भांति बहु बरनी। हे महाराज, आपका सुयश आपके होते हुए कौन वर्णन कर सकता है। आप स्वयं अपनी बड़ाई का वर्णन अनेकों बार कर चुके हैं। नहीं संतोष तपुनि कछु कहु, जन ऋषि रों की दुसह दुख सहु। वीर व्रती तुम धीर अशोभा, और गारी देत न पावो शोभा। यदि संतोष न हुआ हो तो पुनः कुछ कह लीजिए, व्यर्थ में क्रोध रोक कर दूना दुख मत सहिए। महाराज, आप धैर्यवान वीर व्रतधारी हैं, आपको गाली देना शोभा नहीं देता। सूर समर करनी करहीं, कहीं न जनावहीं आप, और विद्यमान रण पाए रिपु, कायर कथहि प्रताप। महाराज, योद्धा युद्ध करते हैं, अपना गुणगान नहीं। जो कायर होते हैं वही शत्रु के सम्मुख देख अपना गुणगान करते हैं। तुम तो काल हाँक जनु लावा, बार बार मोहि लागी बुलावा। ऐसा लगता है कि आप काल को बुला कर लाए हैं, इसीलिए बार बार मुझे बुला रहे हैं। तुम ही अछत को बरनै पारा, तुम ही अछत को बरनै पारा, हे मुनशील तुम्हारा। अपने मुँह तुम आपन करनी, कहे अनेकन बारा। नहीं संतोष तो पुण्य कछु कहु, जनि दुख दुसह सहु। और गारी देत न पावो शोभा, वीर व्रती तुम अहु। सूर समर करनी कर समर दिखावहीं, कहीं न जनावहीं आपू। और विद्यमान रण पाए महारी, पुकायर बकहीं प्रतापू। तुम्हारे अछत न सुरय तिहारो विप्र, तुमसे अधिक नहीं दूसरों कहैया है। कहत अघाने जो न हो मुनि भाषों खूब, रसना तिहारी कहो कौन रोकवैया है। भार ही सो भाखों यस गारी जन दीजे हमें, ना तो नाही रही हैं फिर कीरति गवैया है। रघुराज आज रघुवंशी कहाय, को तिल भरी भूमि ते न भभरी भगैया। श्री महाराज, हम बच्चे हैं, बच्चे ही अनुचित करते हैं, पर तुम्हें नहीं शोभा देता जो बच्चों के मुँह लगते हैं। मेरे मुँह में वह दूध नहीं जो तुलसी से तुरसा जाए,
डर है परसों की लपटों से अत्यधिक उबाल न आ जाए। सुनत लखन के बचन कठोरा, परसु सुधारि धर्यु कर घोरा। अब जन देई दोस्त मोहि लोगु, कटुबादी बालक बध जोगु। बाल बिचारी बहुत मैं बाँचा, अब यह मरण हारभा सांचा। अय लोगो, अब मुझे दोष मत देना, यह कटुवादी बालक वध के ही योग्य है। मैं इसे बालक समझकर बहुत बचाया, लेकिन अब यह सत्य ही मरना चाहता है। कालवश कुटिल घलैया निज कुल कर, कौशिक सुनो यह बाल महामंद है। सूरज वंश चंद्र को कलंक यह राहु रूप, अयुध असंक त्यों निरंकुश करैया फंद है। किंकर सुदिव्य मैं पुकार कहूँ खोर नहीं, काल को कवल होई सठ होई क्षण यही छंद है। बारो यदि चाहत उबारो तो सपदि कही, परम प्रताप बल पौरुष हमारो कंद है। कौशिक कहा क्षमी अपराधु, बाल दोष गुण गणहि न साधु। हे भृगुनंदन, क्षमा कीजिए, संत लोग बालकों के गुण और दोष पर ध्यान नहीं देते। अय महामुनि भृगुनाथ सुनो, आप तो दीन दयाउर छाइए। जो लरिका लरिकाई करे, तो क्षमा करके मन ते बिसराइए। श्री रघुराज खड़े शरणागत, आसु अभय करके अपनाइए। आप क्षमा के क्षमाधर हैं, नहीं बालक बातन में चितलाइए। खर कुठार में अकरुण कोही, आगे अपराधी गुरुद्रोही। उतर देत छाणव बिनु मारे, केवल कौशिक सील तुम्हारे। न तेहि काट कुठार कठोरे, गुरु ही उरिन होते श्रम थोरे। मेरे सम्मुख मेरे गुरु का द्रोही अपराधी खड़ा हुआ है। मेरे हाथ में करुणा से रहित कुठार है और मैं व्यर्थ क्रोध कर रहा हूँ। मुझे तो उत्तर देते ही इस नादान बालक का वध कर देना चाहिए, लेकिन हे कौशिक, आपके सील के कारण यह बालक बच गया, अन्यथा इस कठोर कुठार से काटकर थोड़े ही श्रम से गुरु ऋण से उऋण हो गया होता। जो पितु के ऋण से उऋण हुआ, जो माता का बलिदाता है, गुरु ऋण के कारण वही हाथ फिर एक बार खुजलाता है। इस कारण इस कर्जे का अब पूरा भुगतान करूंगा मैं, अपने इस खूनी परसे से तेरा बलिदान करूंगा मैं। देखिए कुशिक यह राज को कुमार खोटो, मेरे ओर देखत अनैसे नयन करि करि। कबहूँ सुनी ना प्रभुताई मोरी कानन सो, सठ लरिकाई बस रीसय धनु धरि धरि। मोहि उपजावे कोप निज चाहे हून, बेग ही बुझावो रघुराज मोह भरी भरी। ना तो कहूँ आज मैं समाज में पुकारी करी, मेरे कोप की कृसान हुई है कीट ही सो जरि जरि। गांधी सूनु का हृदय हंसी, मुनि है हरियरी सूझ। अयमौ खान न ऊख में, अजहु न सूझ अबूझ। आश्चर्य है, परशुराम जी अभी भी अनजान बन रहे हैं। भगवान शंकर के जिस कठोर कोदंड को श्री रामचंद्र जी ने गन्ने के पेड़ की तरह खंडन किया, क्या वे साधारण मानव हैं? परशुराम जी की वही हालत है जैसे कि सावन की हरियाली देखकर कोई व्यक्ति अंधा हो जाए तो उसे 12 महीने वही सावन की हरियाली ही दिखाई पड़ती है। गर्मी से झुलसे हुए वृक्षों को देखने की क्षमता नहीं रह जाती। उसी प्रकार क्षत्रिय राजाओं का वध कर भृगुपति रामचंद्र जी को भी साधारण क्षत्रिय राजाओं के धोखे में ही देख रहे हैं। कैसे कहें बिन क्षत्रि मही, कर बोई बने ललिते बिन बूझे। जान न जात कलंक दशा, कही के इनसे कहो कौन अरूझे। तोर्यो मृणाल सुचाप तहों, अजहूँ ही से नहीं नेक समूझें। अब अंध भयो को सावन में,
वाही 12 मास हरो हरो सूझे। कहे लखन मुनि सील तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। माता पिता पुरिन भय नीके, गुरु ऋण रहा सोच बड़ लीके। महाराज, आपके सील को कौन नहीं जानता, वह तो संसार में विदित है। माता पिता के ऋण से आप अच्छी प्रकार से उऋण हो चुके हैं। अब केवल गुरु का ऋण शेष है, जिसका सोच आपके हृदय में है। सो जन हमारे ही माथे काढ़ा, दिन चढ़ गए ब्याज बहु बाढ़ा। अब वो आनी व्यवहरिया बोली, और तुरंत देव में थैली खोली। गुरु का ऋण तो आप हमारे ही मत्थे काढ़े थे, बहुत समय बीत गया, ब्याज भी बढ़ गया होगा। आप व्यवहार को बुलाकर लाइए, मैं थैली खोलकर तुरंत भुगतान कर दूंगा। को नहीं जान विदित संसारा, है मुनसील तुम्हारा। माता ही पिता उऋण भय नीके, गुरु ऋण सोच अपारा। सो जन हमरे ही माथे काढ़ा, और न जतन दिखाई। दिन चल गए ब्याज बहु बाढ़ा, हृदय सोच अधिकाई। जन कछु तुम गलान जिय मानहु, बेउहर आनी बोली। मूल ब्याज सब जोरी सरस, हम देहौं थैली खोली। भटमानी महामुनि नाथ सुनो, पितु को ऋण भयो अर्जुन मारी। फेरी के माथे हमारे ही माथे, लियो ऋण का सो कहो सो उचारी। ले हुए हम खोले खजाने, विलंब करो मत जो बल भारी। हैं करजी के नहीं गरजी, रघुराज यही अर्जी है हमारी। क्यों परसा दिखला कर बार बार, अब मुझे डराने आए हो। क्या काल आपका वाहन है जो उसे साथ में लाए हो। वह काम नहीं कर सकते हैं जो बातों का भुगतान करें। वह सूर नहीं कहलाते हैं जो अपने आप बखान करें। वह लोहा तुमको ही शुभ हो, जिसने घर का लोहू चाटा। बलिहारी हम उन हाथों की, जिसने माता का सिर काटा। अब रहा शेष जो गुरु का ऋण, तो उसको मैं निपटा दूंगा। ले आए आप महाजन को, कौड़ी कौड़ी भुगता दूंगा। सुन कटु बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। बोरों सवै रघुवंश कुठार की, धार में बारन बाजी सरथहीं। और बाण की वायु उड़ाए के लखन, लक्ष्य करों अरिहार मरथहीं। राम ही बाम समेत पठय बन, कोप के भार में भूजों भरतहीं। और जो धनु हाथ धरे रघुनाथ, तो आज अनाथ करों दशरथहीं। भृगुवर परसु दिखावहु मोहि, और विप्र विचारी बचौ नृपद्रोही। मिले न कबहु सुभट रन गाढ़े, द्विज देवता घरहि के बाढ़े। हे भृगुवर, आप मुझे बार बार परसा दिखला रहे हैं, लेकिन मैं आपको ब्राह्मण समझकर छोड़ रहा हूँ। ब्राह्मण देवता, ऐसा लगता है कि आप घर में ही वीरता दिखाते रहे हैं, रणभूमि में किसी योद्धा से पाला नहीं पड़ा। बार बार हमें दिखाओ कुठार धार, पारावार सरिस मिले न भट तोहि को। और जान द्विजराज आज सकल समाज मध्य, सांची कहो तज तन तोसो नृप द्रोही को। सेवा लहि घरहि बढ़े हैं द्विज सुभट से, सरस यह भेव अहमेव निर्मोही को। और मर्दक विपक्ष पक्ष दक्षता विहीन अक्ष, ताते प्रत्यक्ष दक्ष जाने नहीं मोही को। अनुचित कह सब लोग पुकारे, रघुपति सैन ही लखन निवारे। लखन उतर आहुति सरिस, भृगुवर बाल कृसान। बढ़त देख जल सम बचन, बोले रघुकुल भान। नाथ करहु बालक पर छोहु, सूध दूध मुख करियन को। जो पै प्रभु प्रभाव कछु जाना, तो की बराबर करत आना। हे नाथ,
इस दुर्मुहे बालक पर क्रोध छोड़कर कृपा कीजिए। यदि यह आपके प्रभाव को जानता तो यह अज्ञान आपकी बराबरी करने की कोशिश नहीं करता। जो लड़का कछु अजगर करही, गुरु पितु मात मोद मन भरही। करिए कृपा शिशु सेवक जानी, तुम समशील धीर मुनि ज्ञानी। हे स्वामी, यदि बालक कोई अनुचित कार्य करते हैं तो माता पिता गुरु प्रसन्न होते हैं, क्रोध नहीं करते। इसे छोटा सा सेवक जानकर कृपा करें। आप तो शीलवान धैर्यवान ज्ञानी मुनि हैं। नाथ करहु बालक पर छोहु, हृदय क्रोध बिहाई। और सूध दूध मुख करिय न कोहु, यह अज्ञान अधिकाई। जो यह प्रभु प्रभाव कछु जानत, करत न अस लरिकाई। तो न बराबरी करत रावरो, करत नाथ सेवकाई। जो लरिका कछु अनुचित करही, अधिकौ करहि ढिठाई। गुरु पितु मातु मोद मन मानहि, जानि बाल लरिकाई। करी कृपा शिशु सेवक जानी, बिनवों शीस झुकाई। तुम समशील धीर मुनि ज्ञानी, सरस न को मुनि राई। रावरे के अपराध हमें, नहीं बंधु कियो धन भंग तिहारो। दीजय यथोचित दंड उदंड, न होत जो ठंड है कोप अपारो। हैं रघुराज न जानत है छल, और कछु नहीं कीजे विचारो। आप तो पाणी कुठार लिए, प्रभु आगे धरो यह शीस हमारो। मैं तुम सेवक हूँ मुनि नायक, कोप को काम कछु नहीं जाने। क्रोध हरे मति क्रोध हरे तप, क्रोध ही पाप को मूल बखाने। ये सिगरे शिशु जाने नहीं, कछु रावरो देव बराबरी माने। बैठो हतय कर सोचहु मीजन, ठाढ़े रहे बहु पाँव पिराने। भगवान बच्चों की बोली में अनुचित या उचित न रहता है। वह तो गंगा का है बहाव, जो कुछ भी आए बहता है। ब्राह्मण की भांति आप आते, तो सह लेता यह लाते भी। वीरों का वेश देख कर ही, इसने की इतनी बातें भी। जो दंड आप देना चाहें, उसका अधिकारी तो मैं हूँ। यह सब प्रकार निर्दोषी है, सच्चा अपराधी तो मैं हूँ। राम बचन सुन कछुक जुड़ाने, और कही कछु लखन बहुरी मुस्काने। अपराधी तो तुम हो साहब, उत्सव बिगाड़ने आए हो। भाई ने दही बिलो डाला, तो घी निकालने आए हो। यह धनुष अनगिनत वर्षों से मिथिलापुर में था पड़ा हुआ। मिथिलेश्वर के कब्जे में था, उनका ही बस संपदा हुआ। जो मालिक था उसने उसको अपने आगे तुड़वा डाला। अब कहो कौन होते हो तुम, जो करते हो गड़बड़ झाला। क्या मरे धनुष के स्यापे में तुम ब्राह्मण रोने आए हो, या देख क्षत्रियों का समाज यों सिर धोने आए हो। हंसत देख नख सिख रिस व्यापी, राम तोर भ्राता बड़ पापी। गौर शरीर श्याम मन माही, अब काल कूट मुख पय मुख नाही। सहज टेढ़ अनुहरई न तोही, नीचु नीचु सम देख न मोही। ऐ राम, तेरा भाई बड़ा पापी है। उसका शरीर गोरा है, लेकिन हृदय काला है। यह दुधमुहा नहीं है, इसके मुंह में विष कूट कूट कर भरा हुआ है। यह सहज ही टेढ़ा है, तेरा अनुसरण नहीं करता। देखो यह नीच अभी भी मुझे टेढ़ा देख रहा है। बात उत्पात की बतात तोर भ्रात राम, होत है निपात मम गात रिस व्यापी है। मन तो श्याम गौर बप बोलत बिन गौर बात, और देखो कर गौर काल कूट मुख पापी है। किंकर सुदिव्य जू स्वभाव तेरे सम नाही, वीरता जनावत यह जगत परितापी है।
नीच मीच विवश न जाने नीच मीच मोहि मोते प्रतापी जग कौन प्रतापी है। उधर देखो वह मुस्काहट करती विदीर्ण यह छाती है, उसकी यह व्यंग भरी चितवन मेरे में आग लगाती है। उसको भी तो कुछ शिक्षा दो, मुझको ही क्यों समझाते हो। मेरी आंखों के आगे से किस लिए नहीं से हटाते हो। लखन कहो हंसी सुनहु मुनि, क्रोध पाप कर मूल। और जेहि बस जन अनुचित करहि, चरहि वित्त सो प्रतिकूल। हे मुनि जी, क्रोध पाप का मूल कारण है। उसके वशीभूत होकर लोग अनुचित कार्य करते हैं और विश्व के प्रतिकूल हो जाते हैं। क्रोधः भवति सम्मोहः, सम्मोहात् स्मृति विभ्रमः, स्मृति भ्रंशात् बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशात् प्रणश्यति। मैं तुम्हार अनुचर मुनिराया, परिहर कोप करिय अवदाया। टूट चाप नहीं जुरहि रिसाने, बैठी हुई पाव पिराने। हे मुनिनाथ, मैं आपका दास हूँ, क्रोध को छोड़कर दया करें। यह टूटा हुआ धनुष क्रोध करने से नहीं जुड़ेगा। आपके पैरों में कष्ट हो रहा होगा, आप कृपा करके बैठ जाइए। जो अति प्रिय तो करिए उपाय, जोरिय को बड़ पुण्य बुलाई। और महाराज, यदि यह धनुष आपको अत्यंत प्रिय है तो कुछ उपाय कीजिए, किसी गुणी को बुलाकर जुड़वा लीजिए। सुनहु महामुनि क्रोधनधारी, क्रोध पाप कर मूला। जेहि बस जन अनुचित बहु करहि, चलहि विश्व प्रतिकूला। परिहर कोप करिय अवदाया, मैं अनुचर मुनिराया। और टूट चाप नहीं जुरहि रिसाने, औरहु करहु उपाया। जो अति प्रिय तो सुनहु महामुनि, को बड़ गुनी बुलाई। बैठहु नास सरस आसन पर, देहं तुरत जुड़ाई। तूल की रही कि काहू फूल की रही, मृद मूल की रही कि धूल सानी के सजाई थी। और साक्ष्य की रही कि सांची स्वच्छ माटी लाए, कांची काहू कुशल कुलाल ते कराई थी। रसिक बिहारी भृगुनाथ भासिये तो नेक, शंकर समीप या कहाँ ते किन आई थी। हाँ तो यह जानो अनुमान तेज को, बान ख्याल हेतु धनु ही मृणाल की बनाई थी। ऐसी ही कमान बाल केल की रुचय तो बहु, होएगी विदेह गेह अब ही मगाऊं मैं। और रसिक बिहारी जो तिहारी प्रीत याही माही, तो पै दुह खंड खैंच बेग ही चढ़ाऊं मैं। नीकी जस भावे भृगुनाथ तो निदेश कीजय, हमें की रचाई मणि माणिक मढ़ाऊं मैं। और जो पै तुम्हें चाहिए तो कहो द्विजराज अवै, याहूं ते अनोखी चोखी अमित गढ़ाऊं मैं। बोलत लखनहि जनक डेराही, मस्त करहु अनुचित भल नाही। थर थर कांपहि पुर नर नारी, छोट कुमार खोट बड़ भारी। भृगुपति सुनि निर्भय बानी, ऋषि तन जरई होत बलहानि। बोले रामहि देई निहोरा, बचौ विचारु बंधु लघु तोरा। मन मलिन तन सुंदर कैसे, और विषरस भरा कनक घट जैसे। अय राम, इस बालक को तुम्हारा छोटा भाई समझकर बचा रहा हूँ। इसका शरीर सुंदर पर मन मलिन है, जैसे सोने के लोटे में विष भरा हुआ। राम कहो रघुराजहि देख के, आगे खड़ो गुरुद्रोही हमारो। और भाइन केवल दर्प भरो यह, भीतर बाहर हूँ अतिकारो। कै पितु को बछिया समय आगे, अहै घत में यह घात हमारो। और तौलों नहीं उड़ने गुरु को, जौलों नहीं देत है कंठ कुठारो। हे राम, तुम्हारा छोटा भाई है पर बड़ा ढीठ है, खोटा है।
सोने के लोटे में विष है जो दूध मिलाकर घोटा है। शंकर का को दंड खंड करता घमंड अपने बल का, रनिवासों में ही खेला है मुँह देखा नहीं रणस्थल का। सुन लक्ष्मण बिहसे बहुरी नयन तरेरे राम, और गुरु समीप गवने सकुचि परिहरि बानी बाम। अति विनीत मृदु शीतल बानी, बोले राम जोरि जुग पानी। सुनहु नाथ तुम सहज सुजाना, बालक बचन करिए नहीं काना। हे नाथ, आप सहज सुजान हैं, बालक के वचनों को ध्यान मत दीजिए। बर्रे बालक एक स्वभाव, इन्हा हिन संत विदु सही काऊ। तेहि नाही कछु काज बिगारा, अपराधी मैं नाथ तुम्हारा। बर्रैया और बालक एक स्वभाव के होते हैं, इनके उद्दंडता पर संत ध्यान नहीं देते। फिर इसने तो आपका कोई कार्य बिगाड़ा नहीं है, आपका अपराधी तो मैं हूँ नाथ। कृपा कोप बधु बधब गुसाई, मों पर करिय दास की नाई। करिय बेग कहिय बेग जेहि विधि ऋषि जाई, और मुनि नायक सोई करो उपाय। हे गोसाई, कृपा क्रोध मारना या बांधना, जो कुछ दंड देना हो मुझे दीजिए, यह दास हाजिर है। हे मुनि नायक, जिस प्रकार से आपका क्रोध शांत हो, मैं वही उपाय करने के लिए तैयार हूँ। सुनहु नाथ तुम सम मुनि ज्ञानी, सहज सुधीर सुजाना। बालक हूँ अबोध वचनन पर, नाथ करिए नहीं काना। बर्रे बालक एक स्वभाव, अति चंचल अज्ञाना। जो अबोध कछु करहि ढिठाई, संत करहि नहीं काना। सो नाही कछु काज बिगारो, अपराधी हम स्वामी। कृपा को कोप बध बधब गोसाई, करिए जानि अनुगामी। कही वेग जेहि विधि ऋषि जाई, रावरो होय भलाई। और मुनि नायक सोई करऊं उपाई, दीजय सरस बताई। कीजय दया दृष्टि वृष्टि पालो, शिशु दूध मुख दूध चित्त नेत, कछु ना परि घरी। जानत प्रभाव तो जनावत न ऐसी ऋषि, मुनि गुनि नमत न करत बराबरी। गुरु पितु मात तात मानत न चूक ताहि, सरस ऋषियों भूल बालक जो कबों करी। अब खास शिशु दास जानि, होय कोह तजी दीजय मुनि। वीर धीर शीलता विदित जग रावरी। कह मुनि राम जाय ऋषि कैसे, अजहु अनुज तव चितव अनैसे। इनके कंठ कुठार न दीन्हा, तो मैं काह कोप कर कीन्हा। ए राम बताओ मेरा क्रोध कैसे शांत होगा। देखो तुम्हारा भाई अभी भी टेढ़ा देख रहा है, यदि मैं इसका कंठ परसे से नहीं काट दिया तो मैं व्यर्थ क्रोध करके ही क्या किया। कैसे रिस जाय राम अवलों तिहारो बंधु, भृगुटी तान कटुक बैन बान तान दीनो है। सुन के गिरावे गर्व नरपति रौंदि औनी, परसु कठोर घोर रौद्र रस भीनो है। किंकर सुदिव्य लसय कंठ उपकंठ याके, कठिन कुठार ते दुकंठ कर दीन्हो है। तो पै महाक्रोध करी कीन्हो है विपुल विधि, जौन मोह स्वभाव आन विधि कर दीनो है। धिक्कार भुजाओं पर मेरी, जो इस पर नहीं प्रहार किया है। व्यर्थ कुल्हाड़ा यह मेरा, जो इसे नहीं संहार किया है। नहीं स्वभाव बाल बध का, और खुद यह मरना चाहता है। मत देना कोई दोष मुझे, परसाव इसे छांटता है। गर्भ स्रवहि अवनि पर रवनि, सुनि कुठार गति घोर। और परसु अछत देखऊं जियत, बैरी भूप किशोर। मेरे कुठार के घनघोर आवाज से पृथ्वी पर गर्भवती महिलाओं के गर्भ गिर जाते हैं। वही परशु आज मेरे हाथ में है, लेकिन मैं सन्मुख राजा के लड़के को जीवित देख रहा हूँ। मुझे धिक्कार है।
बहै न हाथ दहै रिस छाती, भाग कुठार कुंठित नृपघाती। भयउ बाम विधि फेरउ सुभाऊ, मोरे हृदय कृपा कस काऊ। आजु दया दुख दुसह सहावा, आज मेरे हाथ आगे क्यों नहीं बढ़ रहे हैं। नृपघाती कुठार भी कुंठित हो रहा है, लेकिन मेरी छाती क्रोध से जल रही है। मालूम होता है कि विधाता आज बाम हो गया है, जो मेरे हृदय में दया का संचार कर मुझे दूना दुख सहा रहा है। अजम अनुज तव चितव अनैसे, राम जाय ऋषि कैसे। अब समझावह अनुज ही अपनो नहीं, जानत हैं हम कैसे। जो यह बाल बचे बिन मारे, व्यर्थ क्रोध मैं कीन्हा। और व्यर्थ भयो मम क्रोप आज, जो कंठ कुठार न दीन्हा। गर्भ स्रवहि अमनिप रवनिन के, सुन कुठार गति घोरा। और परस वछत जीवित हों देखों, बैरी भूप किशोरा। बहै न हाथ जलय रिस छाती, विधि गति जाति न जानी। और मोरे हृदय कृपा कस भयउ, सरस दहै रिस छाती। दहै रिस छाती हाथ बहे न कुघाती, भय कुंठित कुठार घाती। नृपन कुचाल के भय विधि बंक, मेरे कीन्हो है स्वभाव रंक। मेरे उर्पक भयो कृपा कस जाल के, किधो बसुनायक कुठार भय सोए रहो। किधो बलहीन होए खोए निज चाल को, आज तो दैव दुख दुसह सहाय घाय। एरे कुठार क्यों न मारे नृप बाल को। क्षत्रिय कुल द्रोही बोई कुठार हमारे हाथ, जानत जहान कैसा क्रोध है हमारो जू। क्रोधी हूँ अकारण यह जानत महाराज आप, आगे गुरुद्रोही छोड़ो कैसे बिन मारे जू। उत्तर प्रत्युत्तर दै के अवलों बचो है जौन, कौशिक मुनि तौन बस सील से तुम्हारे जू। और नाही आही काट के कुठार बात सांची कहो, गुरु ऋण उऋण आज होते श्रम थोरे जू। सुनि सौमित्र बिहस सिर नावा, और बाऊ कृपा मूरति अनुकूला। बोलत बचन झरत जन फूला, जो पै कृपा जरहि मुनि गाता। तो क्रोध भय तनु राख विधाता। हे महाराज, आपकी कृपा रूपी वायु आपके मूरत के अनुकूल ही बह रही है। जब आप बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि फूल झड़ रहे हैं। महाराज, आपकी कृपा से जब शरीर जलने लगता है, तब तो क्रोध पर शरीर की रक्षा विधाता ही कर सकता है। देखु जनक हठ बालक येहू, कीन्ह चहत जड़ जमपुर गेहू। बेगी करहु किनाखिन ओटा, देखत छोट खोट नृप ढोटा। देखो जनक, यह बालक बड़ा ही भट्टी है। यह मूर्ख यमपुर जाना चाहता है। देखने में छोटा है लेकिन बड़ा टेढ़ा है। इसे तत्काल मेरे आँखों से ओझल क्यों नहीं करते। बिहसे लखन कहा मन माही, और मुँह देव आँख कतहु को नाही। महाराज, आप आँख बंद कर लीजिए, आपको कहीं कुछ दिखाई नहीं पड़ेगा। पाऊँ अनुशासन तो आसन बिछाऊंगेगी, बासन भराऊं शीघ्र धीर उर राखिए। द्विज मुन गुण मान ज्ञान ते विचारवान, दीजे छोह कोहते इतो न मम मन माही माखिए। देख धनुबान छत्र जान वीर मान तुम्हें, कीन्हो हम रोष सो कृपा ते दोष ना किए। और रसिक बिहारी सदा पूज्य हो हमारो याते, मीठो दधि मोदन मगाऊं बैठ चाखिए। देखना संभलना इसी जगह, मूरत बनकर मत रह जाना। यह न हो कि हमको मंदिर ही हो यहाँ आपकी बनवाना। फिर पूजा की सामग्री भी इस समय नहीं हम रखते हैं। भगवान आप स्वीकार करें तो हार भेंट कर सकते हैं। परशुराम तब राम प्रति बोले उर अति क्रोध,
और शंभु सरासन तोरिसठ करसि हमारू प्रबोध। अय राम, भगवान शंकर के सरासन को तोड़कर तू हमें प्रसन्न करना चाहता है, और बंधु कहे कटु सम्मत तोरे, और तू छल विनय करसि कर मत जोरे। कवि परितोष मोर संग्रामा, और नाहित छाण कहा उग्रामा। छल तज करहि समर शिव द्रोही, और बंधु सहित नत मारं तोही। तुम्हारा भाई तुम्हारी ही सम्मत से मुझे कठोर वचन कह रहा है, और तू छल पूर्वक हाथ जोड़कर विनय कर रहा है। मेरे साथ संग्राम करके मुझे संतुष्ट कर, अन्यथा राम कहाना छोड़ दे। शिवद्रोही, तू छल छोड़कर संग्राम कर, अन्यथा तू भाई सहित अवश्य मारा जाएगा। एहो रामचंद्र चंद्रशेखर धनुष तोरी, चंद्र छल छंद युत करत प्रबोध को। निपट निशंक बंक बैन सैन तेरे यह, बोले हैं तेरी ही ते करे है अनुरोध को। किंकर सुदिव्य समर करि करु परतोष मोर, और ना तो राम नाम तज देवे बिन बोध को। ना तब तेरे भाई सहित पठाए काल गाल तुहि, सबहि देखाऊं फल शंकर विरोध को। छोटा भाई तो बार बार अंगारे मुझ पर फेंक रहा, और तू मीठी मीठी बातों से चोटों को मेरी सेंक रहा है। एक गर्म और एक नर्म क्या कुटिल नीति है दोनों की। अय विश्वामित्र, देखते हो चालाकी अपने चेलों की। बाक युद्ध हो चुका, बाण युद्ध हो राम, रण ही निर्णय करेगा कौन बड़ा बलधाम। मैं परशुराम कहलाता हूँ तो तू भी राम कहता है, मेरा ही नाम छीन कर तू मुझ पर ही धाक जमाता है। दो राम रहेंगे नहीं राम, इस कारण कर संग्राम अभी, अन्यथा जगत को मत बहका, दे त्याग राम का नाम अभी। भृगुपति बकहि कुठार उठाए, अब मन मुस्काहि राम सिर नाए। गुनहि लखन कर हम पर रोसु, और कतहु सुधाई हूँ ते बड़ दोषु। टेढ़ जान सब बंदहि काहू, और वक्र चंद्रमहि ग्रसई न राहू। महाराज, दोष लक्ष्मण का है, और आप रोष हम पर प्रकट कर रहे हैं। ठीक ही कहा गया है कि ज्यादा सीधा होना भी अच्छा नहीं होता। टेढ़े व्यक्ति का सभी वंदना करते हैं, टेढ़े चंद्रमा को राहु भी नहीं ग्रसता। राम कहेउ ऋष तजी मुनीसा, कर कुठार आगे यह सीसा। जेहि ऋष जाय करी सोई स्वामी, मोहि जानिया आपन अनुगामी। हे मुनीश, आप क्रोध त्याग दीजिए। आपके हाथ में कुठार है, और आपके आगे मेरा झुका हुआ शीश। मुझे अपना अनुचर जानकर जिस प्रकार से क्रोध शांत हो, वही उपाय कर लीजिए। प्रभु सेवकहि समरुकस, तजहु विप्रवर रोसु। और बेस बिलोके कहे सि कछु, बालक हूँ नहीं दोष। स्वामी, और सेवक में समर कैसा। हे विप्रवर, क्रोध त्याग दीजिए। आपसे वीर देश को देखकर ही इस बालक ने कुछ कहने का साहस किया। इसमें बालक का कोई दोष नहीं है। देख कुठार बान धमधारी, भय लरिकहि ऋष वीर विचारी। नाम जान पै तुम्हि न चीन्हा, वंश स्वभाव उतर तेहि दीन्हा। आपको कुठार धनुष बाण धारण किए हुए देख वीर समझकर बालक को क्रोध आ गया। महाराज, इसने आपके मन को तो सुना, नाम को तो सुना था, पर आपके पहचानता नहीं था, इसलिए वंश स्वभाव बस इसने आपको उत्तर दिया है। जो तुम औते मूल की नाही, पद रज सिर शिशु धरत गोसाई। क्षमु चूक अनजानत केरी, चाहिए विप्र उर कृपा घनेरी। हे स्वामी, आप यदि मुनि की तरह आते तो यह अबोध बालक आपके चरणों की रज को शीश पर धारण करता। इससे अनजान
में जो भूल हुई उसे क्षमा करे। ब्राह्मण के हृदय में बहुत बड़ी दया होनी चाहिए। हमहि तुमहि सरवर कस नाथा, कहु न कहाँ चरण कह माथा। राम मात्र लघु नाम हमारा, परसु सहित बड़ नाम तुम्हारा। हे नाथ, हम में और आप में युद्ध कैसा, कहाँ आपके चरण और कहाँ हमारा मस्तक। हमारा छोटा सा नाम राम और आपका परशु सहित बड़ा नाम परशुराम है। देव एक गुण धनुष हमारे, और 9 गुण परम पुनीत तुम्हारे। सब प्रकार हम तुम संहारे, और क्षमहु विप्र अपराध हमारे। हे देव, हमारे पास तो केवल एक गुण है, लेकिन आपके पास तो परम पुनीत 9 गुण हैं। हम तो आपसे सब प्रकार से हारे हुए हैं। हे विप्रवर, हमारे अपराध को क्षमा करें। गुनह लखन कर हम पर रोसु, करहिं आप मुनिराई। और कतहु सुधायु ते बड़ दोसु, कहहि सयाने गाई। टेढ़ जानि बंदै सब काहू, करी कहु ढिंग नहीं जाई। और वक्र चंद्रमहि ग्रसई न राहु, देख के दूरी पर आई। कर कुठार आगे यह सीसा, त्यागहु ऋषि ऋषि राई। जेहि ऋषि जाय करो हम सोई, कहु नाथ समझाई। प्रभु सेवकहि समर उचित नहीं, तजहु विप्रवर रोसु। और बेस बिलोक कहे सि कछु अनुचित, बालक हूँ नहीं दोषु। देख कुठार बान धनुधारी, जाने सि को भटमानी। और वीर विचारि करे सि लरिकाई, क्षमहु जानि अनुगामी। नाम जान पै तुमहि न चीन्हा, ताते भय लरिकाई। और वंश स्वभाव उतरते ही दीन्हा, जान वीर मुनिराई। जो तुम अवत्यो मुनि की नाई, करत नाथ सेवकाई। इन चरणन की धूल झारि प्रभु, सिर शिशु धरत गोसाई। क्षमहु चूक अनजानत केरी, सुनि प्रभु बिनती मोरी। और विप्र वंश उर अस प्रभुताई, चाहिए कृपा घनेरी। स्वामी सेवकहि समर उचित नहीं, क्षत्रिय महामुनि नाथा। क्षमीय महामुनि नाथा, विप्र चरण हम धरहि शीस पर। कहाँ चरण कह माथा। राम मात्र लघु नाम हमारो, है बड़ नाम तुम्हारो। और 9 गुण परम पुनीत रावरो, धनु गुण एक हमारो। ऋतुस्तपस्वी संतुष्ट, क्षमाशीलो जितेन्द्रिय। दाता ज्ञानी दयालुश्च, ब्राह्मणो नवभिर्गुणैः। सब प्रकार हम प्रभु संहारे, प्रभु प्रभाव अधिकाई। और विप्रन चरण सरस हम बंदों, मम कुल अस प्रभुताई। अपने दासों का लहू पिए, यह ताव भला कब परसे की। भृगुनाथ हमारी गर्दन तो, छाया में है बस परसे की। यदि इसे काट भी डालो तो, क्या चिंता है अनुगामी है। न्यौछावर विप्र चरण में हो, तो यह शरीर बड़भागी है। हम करें ब्राह्मणों की सेवा, स्वामी यह धर्म हमारा है। हम झुकें ब्राह्मणों के आगे, यह पहला कर्म हमारा है। अधिकार ब्राह्मणों को ही है, सरताज हमारे होते हैं। मुनिराज ब्राह्मणों द्वारा ही, सब काज हमारे होते हैं। यह कृपा ब्राह्मणों की ही है, सीता से नाता जोड़ा है। यह कृपा ब्राह्मणों की ही है, शिव धनुष राम ने तोड़ा है। बार बार मुनि विप्रवर, कहा राम सन राम। और बोले भृगुपति सरुस हंसी, तहूँ बंधु समबाम। और निपटहि द्विज कर जानहि मोहि, मैं जस विप्र सुनाऊँ तो ही।
चाप श्रुवा सर आहुत जानू, क्रोप मोर अति घोर कृषाणु। हे राम, मालूम होता है तू भी अपने भाई की तरह टेढ़ा हो गया है। ऐसा लगता है कि तू मुझे निपट ब्राह्मण ही समझ रहा है। मैं जैसा ब्राह्मण हूँ सुनो। मेरे धनुष से निकलने वाले बाणों को आहुति समझो, और मेरा क्रोध अत्यंत कठोर अग्नि है। समधि सेन चतुरंग सुहाई, महामहीप भय पशु आई। यही परशु काटि बल दीन है, समर यज्ञ जप कोटिन कीन है। चतुरंगिणी सेना, समिधा की लकड़ी एवं बड़े बड़े राजा बलि के लिए पशु हैं, जिन्हें मैंने अपने इस परसे से काट कर बलि चढ़ा दिया है। ऐसी संग्राम रूपी यज्ञ मैंने करोड़ों बार किया है। मोर प्रभाव विदित नहीं तोरे, बोलस निदर विप्र के भोरे। भंजेउ चाप दाप बड़ बाढ़ा, अहमित मनहु जीत जनु काढ़ा ठाढ़ा। तुझे मेरा प्रभाव मालूम नहीं है, इसलिए निरा ब्राह्मण समझकर ही बोल रहा है। भगवान शंकर के धनुष को तोड़ दिया, इसलिए अभिमान बढ़ गया है कि मैंने सारे संसार को जीत लिया है। एरे राम तहु बंधु सम बोले बाम, याचक छदाम कर जाने द्विज मोही को। सुनो सरस विप्र जैसो मैं सुनाऊं तो ही, चाप श्रुआ सर अनल कोप शुक्र जोही को। सैन चतुरंग दारु भूभृत उपाकृतन, दीनों बहुबार बलि ऐसे अवलोही को। जाने नहीं उदंड तेज ताते, बहु बातें करे खर्व धनु तोरे ते। गर्व भयो तोही को। राम कहा मुनि कहु विचारी, ऋषि अति बड़ी लघु चूक हमारी। छुअतहि टूट पिनाक पुराना, मैं कही हेतु करो अभिमाना। हे मुनिराज, विचार कर बात कीजिए। आपका क्रोध बहुत बड़ा है, पर हमारा अपराध बहुत छोटा है। यह पुराना धनुष छूते ही टूट गया, फिर मैं किस बात के लिए अभिमान करूं। जो हम निदरहि विप्रवर, सत्य सुनहु भृगुनाथ। तो असको जग सुभटु जेहि, भय बस ना वही मात। हे भृगुनाथ, यदि मैं आपको ब्राह्मण न समझता तो सत्य कहता हूँ कि संसार में ऐसा कोई योद्धा नहीं है जिसके सामने भय के कारण शीश झुकाऊं। देव दनुज भूपति भट नाना, समबल अधिक हो बलवाना। जौरन हमहि पचारे कोऊ, त लरहि सुखेन काल किन हो। देवता दैत्य राजा अथवा अनेकों योद्धा अपने आप में चाहे कितना भी बलवान क्यों न हो, यदि हमें युद्ध के लिए ललकारते हैं तो मैं उनसे सुखपूर्वक संग्राम करता हूँ, चाहे काल ही क्यों न हो। क्षत्रिय तनु धरि समर सकाना, कुल कलंक तेहि पामर जाना। कहूँ स्वभाव न कुलहि प्रशंसी, कालहु डरहि न रन रघुवंशी। क्षत्रिय वंश में जन्म लेकर संग्राम भूमि से पीठ दिखाकर भागने वाला कुल कलंकी नीच है। मैं अपना स्वभाव कह रहा हूँ, कुल की प्रशंसा नहीं। संग्राम भूमि में रघुवंशी काल से भी नहीं डरते हैं। विप्र वंश कै अस प्रभुताई, अभय होय जो तुम्हें डराई। ब्राह्मण वंश की ऐसी प्रभुता है कि जो आपको डरता है वह अभय हो जाता है। व्यर्थ दोष जन देहु महामुनि, बोलहु बचन विचारी। ऋषि बड़ भयो हृदय प्रभु तुम्हरो, अति लघु चूक हमारी। छुअतहि टूट पिनाक पुराना, देखऊं नयन के भोरे। मैं केहि हेतु करों अभिमाना, नाथ अनुग्रह तोरे। जो निदरहि विप्र हों जनितो, सत्य कहूँ भृगुनाथा।
तो असको जग सुभट कहु जेहि भयबस नावहि माथा। देव दनुज भूपति भट नाना सम बल या बलवाना। और जौरन हमहि पचारे तासों लरों काल किमियाना। क्षत्रिय कुल क्षत्रिय तनुधरि समर ते भागों और देखि अधिक बलवाना। और कुल कलंक तेहि पामर समझे मातहि दूध लजाना। कहूँ स्वभाव आपनो भृगुपति नहीं कछु कुलहि प्रशंसी। और लरों सुखेन काल किमि होई डरहि न रन रघुवंशी। विप्रवंश कै अस प्रभुताई जे नर इन्हि डेराई। निर्भय होय प्रताप रावरो सरस चरण सेवकाई। विप्र जान जो पै रावरों की नहीं भीति मानतो। तो विश्ववीर कौन जाको जेहि डरी हैं। क्षत्रिय कुल जन्म पाए चाप कर ल्याय। रघुवंशी कहाय कालहू सो धाय लरी हैं। तुम्हि न सूझे कछु रघुराज बूझो हमें। समर डराने ताहि सूर न उचारी हैं। और भूधर टरेंगे क्षुद्र धाम ते टरेंगे। धरिणी ते टर जाय भले हम नहीं टरी हैं। विप्र जानि अवलो मनायो सिर नावो तो ही क्षमा कीन्हो जो न तो न भयो अपकारो है। लखन लाल लघुबंधु को निवारो हम। ना तो देख लेते बल दर्प जो तिहारो हैं। हम रघुराज हैं न द्विजराज जानो। सुनो जो न कोई सत्य काज सो हमारो हैं। और राजन समाज गर्व गारि त्रिपुरारी जी को। चाप तूरि डारो हम चाप तूरि डारो हैं। भृगुनाथ आपसे और मुझ में सोचो तो कितना अंतर है। मस्तक पर है परशुराम नाम यह राम नाम चरणों पर है। मैं राम आप हैं परशुराम। अब कहिए किसका नाम बड़ा। वही तो बड़ा कहाता है होता है जिसका नाम बड़ा। भृगुनाथ विनय हम करते हैं पर आप बिगड़ते जाते हैं। हम जितने नवते जाते हैं प्रभु उतने चढ़ते जाते हैं। इतनी हट इतनी झुंझलाहट इतना भी क्रोध नहीं अच्छा। मिलने में है आनंद सदा प्रभुवर्य विरोध नहीं अच्छा। बिगड़ जाए जो हम कहीं तो अनर्थ हो नाथ। सूर्य वंश में जन्म है धनुष बाण है साथ। अभिमान प्रशंसा रोष नहीं अपना स्वभाव कहते हैं हम। अत्यधिक छेड़ता है कोई तो मौन नहीं रहते हैं हम। रघुकुल का रक्त चुनौती पर रण मध्य खौलने लगता है। फिर महाकाल भी हो सम्मुख तो उससे लड़ना पड़ता है। इसलिए न परसा दिखलाएं इसमें हम कभी न डरते हैं। हाँ एक शस्त्र द्विजवर पर है जिसका हम आदर करते हैं। वह शस्त्र न लोहे का ही है फिर वह हाथ में रहता है। तो भी वह प्रभु से अलग नहीं सर्वदा साथ में रहता है। कहिए बतला दें वह क्या है जिसका हमको अब भी डर है। द्विजराज देखिए नीचे को वह इन चरणों की ठोकर है। कोमल है पर वह हमें रखती है भयभीत। इसमें ही वह शक्ति है ले त्रिभुवन को जीत। बस वही शस्त्र है महाशस्त्र जिससे अपना नीचा सर है। यदि उसका करें प्रयोग आप तो यह वक्षस्थल हाजिर है। विप्रों के हैं हम कृपा पात्र यह ध्यान इसे इस ठौर प्रभो। उसकी भी छाव वहाँ पर हो जिस जगह चिन्ह है आप प्रभु। सुनि मृदु गूढ़ और बचन रघुवर के। उघरे पटल परशुधर्मति के। राम रमापति कर धन लेहु। खैंचहु चमिटै मोर संदेहु।
हे राम, यदि रमा के पति हैं तो यह धनुष लेकर चढ़ाइए, जिससे मेरा संदेह दूर हो जाए। हे रमा के पति राम रघुवीर जी, इस धनुष को जरा हाथ में लीजिए, सारा संदेह दिल से तिहट जाएगा। खींचिए चाप, देरी मति कीजिए। मेरी मानिए तो कहूँ बिनती सुनाऊं नाथ। लक्ष्मण जी बोलते हैं कि मेरी मानिए तो कहूँ बिनती सुनाऊं नाथ। आप मुनिराज के समीप हूँ सिधारो ना। जाने कौन दूसरी रूप छिप बैठे आते, धनु ही पुरानी आते कर में सुधारो ना। बिंदु कवि स्वामी और सेवक दो हैं एक, कहूँ अपमान जान रोष ही धारे ना। चाप गुरु को चढ़ायो तो चेला जी पधारे, और चाप चेला को चढ़े तो कहीं गुरु जी पधारे ना। देत चाप आपु चढ़ी गयऊ, अब परशुराम मन विस्मय भयऊ। जाना राम प्रभाव तब पुलक पर प्रफुल्लित गात, और जोर पान बोले वचन हृदय न प्रेम अघात। जय रघुवंश बनज बन भानु, गहन दनुज कुल दहन कृसानु। जय सुर विप्र धेनु हितकारी, जय मदमोह कोह भ्रमहारी। विनयशील करुणा गुण सागर, जयति बचन रचना अति नागर। सेवक सुखद सुलभ सब अंगा, जय शरीर छवि कोटि अनंगा। करो काह मुख एक प्रशंसा, जय महेश मन मानस हंसा। अनुचित बहुत कह्यों अज्ञाता, क्षमो क्षमा मंदिर दो भ्राता। हे रघुकुल में सूर्य समान हो तुम, हे राम तुम्हारी जय होवे। असुरों के लिए कृसान हो तुम, हे राम तुम्हारी जय होवे। गोद्विज महिषुर संतों के हित, नरतन में प्रगटे त्रिभुवनपति। नर होकर भी निर्वाण हो तुम, हे राम तुम्हारी जय होवे। जो शंकर के सर्वस्व सुख हैं, वे आज हमारे सम्मुख हैं। हम भक्त और भगवान हो तुम, हे राम तुम्हारी जय होवे। बिन जाने बाद विवाद हुआ, क्षमिएगा जो अपराध हुआ। करुणानिधि कृपा निधान हो तुम, हे राम तुम्हारी जय होवे। हे सीते शक्ति सदा जय हो, हे लक्ष्मण शेष सदा जय हो। सर्वोपरि महान हो तुम, हे राम तुम्हारी जय होवे। बर शंभु प्रभु भक्ति का दो, आशीष प्रसाद भक्ति का दो। हम भिक्षुक हैं धनवान हो तुम, हे राम तुम्हारी जय होवे। कही जय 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 रघुकुल केतु, भृगुपति गए बनहि तप हेतु। अपभय कुटिल महीप डेराने, और जहाँ तह कायर गवहि पराने। इति श्री लक्ष्मण परशुराम संवाद लीला समाप्तम। बोल सियावर रामचंद्र की जय।